अरे इसको फिर से खांसी हो गई। मैडम, ये सुनता तो है नहीं, मना करने के बाद भी केला खा लेता है, हो गई खांसी। जी नहीं, ये एक कॉमन मेडिकल मिथ है। मॉडर्न मेडिसिन के हिसाब से ये वैज्ञानिक तथ्यों से प्रमाणित नहीं है। ऐसी पुराने समय से चलती आ रही कही सुनी धारणाओं से निकलना जरूरी है। अगर आप बीमार पड़ने के सही कारणों को ही नहीं जानेंगे तो उससे बच कैसे पाएंगे, बताइए। अरे भाई, बेचारे केले को क्यों बदनाम कर रहे हैं? इसका खांसी से कोई संबंध नहीं है।